Mouthwashes are a commonly used chemical in everyday life. Welcome to Dental and Ayurveda, a channel for basic dental and basic Ayurvedic sciences. And our today's topic is mouthwash and the ingredients used in it. Before proceeding, I would like to thank you all for your support. And this topic ke ready to read notes available hai hamare Instagram page pe, jiska link given hai description box mein. Mouthwashes. So mouthwashes, they are used to, you know, rinse the mouth, and generally we use it in conjunction with a toothbrush. Then approximately 15 to 30 ml of mouthwash is used for a single mouthful of rinse. Then 1/2 to 1 minute, you know, it should be spent on these. And therapeutic rinses, if I talk about, or washes, that can be this can be formulated to reduce any gingivitis or any plaques, dental caries and stomatitis. Then when I talk about cosmetic mouthwashes, okay, so these cosmetic mouthwashes, they may be formulated to reduce bad breath through the use of any antimicrobial or any flavoring agents. So, ये cosmetic mouthwashes के लिए हम करते हैं. Then for mouthwashes that are being used as a dosage form also for a number of specific problems in the oral cavity. So, the following are the specific problems in the oral cavity, like mouthwashes containing a combination of any antihistamine, hydrocortisone, the statin and tetracyclines. They are prepared. इन्हें भी हम prepare करते हैं from commercially available suspensions. Powders or any syrups, okay, so for the treatment of stomatitis and painful side effect of cancer therapy. So painful side effect jo hota hai cancer therapy ka, uske liye bhi we use it. Then other drugs, you know, that are added to mouthwashes, these are like you can see here, allopurinol, this is for stomatitis. Then pilocarpine, which is for xerostomia, means dryness of mouth. Then also chlorhexidine gluconate for it, plaque control we use it. Then tranexamic acid is also used for prevention of any bleeding after oral surgery. So jo surgery ke baad jo bhi bleeding hoti hai usko prevent karne ke liye bhi we use it. Then amphotericin B for oral candidiasis. Okay, oral candidiasis ke treatment ke liye we use amphotericin B. Then hexatidine, which is also used as an antibacterial or antifungal agent. So, इसे हम antibacterial या antifungal agent की तरह use करते हैं. Then also it is used to relieve soreness. Okay, soreness by hardening sensitive mucous membranes. Then to achieve this, astringent mouthwashes may be used. ठीक है, ये astringent mouthwash हम इसके लिए use करते हैं. या तो हम इन्हें अलोन यूज करते हैं और या फिर हम किसी एंटीसेप्टिक के साथ कॉम्बिनेशन में वी यूज इट. देन दे आर रिक्वायर्ड फॉर द ट्रीटमेंट ऑफ एनी यू नो सेंसिटिव जिंजाइवल ओरल बर्न्स. या तो कोई सेंसिटिव जिंजाइवल ओरल बर्न्स के लिए वी यूज इट. ओके, और फॉर सोरनेस अंडर डेंचर्स के नीचे जो सोरनेस हो जाती है, फॉर दैट ऑल्सो. सो माउथवाशेज जो होते हैं, जनरली फाइव ग्रुप ऑफ एक्सीपियंट्स इनमें होते हैं. सो वॉट आर दोज? तो फर्स्ट फॉर दैट आई एम गोइंग टू टॉक अबाउट द एल्कोहल्स. ओके, सो एल्कोहल जो होता है, मतलब इसकी जो रेंज होती है इन विच इट इज प्रेजेंट इज 10 to 20%. देन इसका फंक्शन क्या होगा? इट विल बी फंक्शनिंग एज एन यू नो एज अ सोल्यूबलाइजिंग एजेंट फॉर सम फ्लेवरिंग एजेंट्स एज वेल एज अ प्रिजर्वेटिव. देन इट इज गोइंग टू एनहांस फ्लेवर एंड sharpness to the taste. Then it aids in masking unpleasant taste of active ingredients. Then humectants aate hain aapke, like glycerin and sorbitol. So jo ye humectants hote hain, they may be, you know, they may form 5 to 20% of mouthwash. And ye jo agents hote hain, viscosity of mouthwash increase karne ke liye hum use karte hain. Then they are also going to enhance the sweetness of the product. So ye sweetness bhi enhance karte hain. Okay, so then along with ethanol, they are going to improve the preservative qualities of the product.
देन आई टॉक अबाउट सर्फेक्टेंट्स. तो सर्फेक्टेंट्स क्या होंगे, दे आर गोइंग टू हेल्प इन द सॉल्युबलाइजेशन ऑफ फ्लेवर्स एंड जितना भी डेब्रिस होता है उसको भी रिमूव करते हैं बाय देयर फोमिंग एक्शन. इनका फोमिंग एक्शन होता है. देन द कंसेंट्रेशन रेंज इज 0.1 to 0.5%. और जो अनायनिक सर्फेक्टेंट वी यूज इट इज सोडियम लॉरल सल्फेट. एंड वेन आई टॉक अबाउट केटाइनिक सर्फेक्टेंट्स, सो इसमें आपके पास आते हैं एसिटाइल पिरिडिनियम क्लोराइड विच इज यूज फॉर देयर एंटी माइक्रोबियल प्रॉपर्टीज. बट इससे क्या होता है, थोड़ा टेस्ट इसका बिटर हो जाता है. दिस इज जस्ट अ ड्रॉबैक. देन फ्लेवर्स, सो फ्लेवर्स में कोई भी यू नो टू ओवरकम एनी डिसअग्रीबल टेस्ट और बैड टेस्ट वी यूज फ्लेवर्स ओके अलॉन्ग विद एल्कोहल एंड ह्यूमेक्टेंट्स. सो प्रिंसिपल फ्लेवरिंग एजेंट्स जो होते हैं लाइक पेपरमिंट ऑयल, स्पेयरमिंट ऑयल, सिनेमन ऑयल, यू नो मिथेनॉल, मिथाइल सैलिसाइक्लेट, ऑल दीज. देन वी यूज कलरिंग एजेंट्स ऑल्सो टू प्रोवाइड कलर. सो नाउ फॉलोइंग माउथवॉशेज मे बी प्रेस्क्राइब फॉर डेली यूज फॉर प्रिवेंशन ऑफ एनी इन्फेक्शन या पोस्ट सर्जिकल इम्पैक्शन. देन कौन कौन से माउथवॉश हम यूज करते हैं, सो वन इज लाइक सोडियम क्लोराइड, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया. ओके, सोडियम क्लोराइड होता है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया होता है एंड लाइम वाटर होता है. ठीक है, तो ये हम यूज करते हैं विच इज लाइक 1 teaspoon फुल वी यूज इट. देन वार्म वाटर इज ऑल्सो लाइक 1 glass फुल वार्म वाटर एंड सोडियम क्लोराइड, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया एंड लाइम वाटर विच इज 1 teaspoon फुल. देन कम्स योर डिटर्जेंट माउथ वॉश. ओके, डिटर्जेंट माउथ वॉश में क्या होगा, बोरिक एसिड, सोडियम परबोरेट. इसे हम आफ्टर मील्स यूज करेंगे. फॉर दिस पर्पस 1 teaspoon फुल इज एडेड इन 1/2 glass फुल ऑफ वार्म वाटर. तो वाटर शुड बी वार्म. देन ऑप्टेंडेंट माउथ वॉश होता है, इसमें आपके पास सैक्रीन सोडियम आता है 6 gram, पेपरमिंट वाटर 250 ml भी यूज इट. ठीक है, ये भी आफ्टर मील्स यूज करते हैं हम. सो दिस इज ऑल्सो यू नो डाइल्यूटेड विद इक्वल पार्ट ऑफ वार्म वाटर. तो वार्म वाटर में ही हम इसे डाइल्यूट कर देते हैं. देन वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट नेक्स्ट इज थेरेपेटिक माउथ वॉशेज. कौन कौन से थेरेपेटिक माउथ वॉशेज होते हैं. फर्स्ट इज एंटीसेप्टिक एंड एस्ट्रिंजेंट माउथ वॉश. सो एंटीसेप्टिक में आपके पास जिंक क्लोराइड आ गया, ओके पेपरमिंट वाटर आ गया, देन यू कैन सी द लाइक 5 gram जिंक क्लोराइड होता है आपके पास में. एंड देन पोटेशियम क्लोरेट 8 ml, जिंक सल्फेट विच इज 4 ml, देन योर एक्वा कैम्फर विच इज 120 ml. देन 1% प्रोविडेंट आयोडीन माउथ वॉश, वी ऑल हैव हर्ड अबाउट दिस एंड इन लैब्स ऑल्सो वी डिड प्रैक्टिकल्स ऑन दिस इन फार्मा. देन 0.25% क्लोरहेक्सिडिन माउथ वॉश. ओके, देन एंटी केरीज माउथ वॉश जो कि केरीज प्रिवेंट करेगा, दैट विल बी फ्लोरिनेटेड माउथ वॉश विच विल बी हैविंग फ्लेवरिंग एजेंट प्लस एल्कोहल प्लस सोडियम फ्लोराइड एंड सोडियम मोनोफॉस्फेट. यू कैन सी द परसेंटेज ऑल्सो. देन एंटीसेप्टिक एंटी केरीज माउथ वॉश जो होते हैं, दे हैव सोडियम फ्लोराइड एंड क्लोरहेक्सिडीन. देन एंटी प्लेक और एंटी केरीज माउथ वॉश में सोडियम फ्लोराइड प्लस ट्राइक्लोसैन होता है. ओके, देन व्हेन आई टॉक अबाउट एंटी केरीज, एंटी प्लेक, एंटीसेप्टिक माउथ वॉश तीनों होंगे जिसमें. सो इसमें यू विल गेट ट्राइक्लोसैन, क्लोरहेक्सिडीन प्लस सोडियम मोनोफ्लोरोफॉस्फेट विल बी देयर. देन कम्स योर एंटी प्लेक माउथ वॉशेस. तो इसमें क्या होगा, 0.03% तो आपका ट्राइक्लोसैन माउथ वॉश होगा विथ फ्लेवरिंग एजेंट एंड एल्कोहल. तो फ्लेवरिंग एजेंट भी होगा इसमें एंड एल्कोहल भी होगा. देन 0.25% जो होगा वो क्लोरहेक्सिडिन माउथ वॉश जो होता है, इट विल हैव फ्लेवरिंग एजेंट्स प्लस एल्कोहल. तो इसमें फ्लेवरिंग एजेंट एल्कोहल इसमें भी होगा. देन वी यूज माउथ वॉशेज फॉर जिंजिवाइटिस. तो ये जो जिंजिवाइटिस के लिए जो माउथ वॉशेज हम यूज करते हैं, दे लाइक 0.1 to 0.2% क्लोरहेक्सिडिन माउथ वॉश एंड 1% प्रोविडिन आयोडीन माउथ वॉशेज देयर. देन मल्टीपर्पज माउथ वॉशेज में आपके पास में आ गया, लाइक दिस इज फॉर मल्टीपर्पज. ओके, देन सोडियम फ्लोराइड, क्लोरहेक्सिडिन माउथ वॉश आ जाएगा, एंटी केरियोजेनिक एंड एंटीसेप्टिक दोनों होगा. देन वी हैव क्लोरहेक्सिडिन प्लस सोडियम फ्लोराइड माउथ वॉश. ये भी क्या होगा, एंटीसेप्टिक भी होगा एज वेल एज एंटी केरियोजेनिक. देन क्लोरहेक्सिडिन, सोडियम फ्लोराइड प्लस ट्राइक्लोसैन माउथ वॉश,
ये एंटीसेप्टिक भी होगा, एंटी कैरियोजेनिक एंड एंटी प्लेक. ओके, सो हियर दिस वाज ऑल अबाउट माउथ वॉशेस. थैंक यू फॉर वॉचिंग. डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब. ऑल्सो लेट अस नो इन द कमेंट बॉक्स कि ऐसे और कौन से टॉपिक्स हैं जिन पे हम आपके लिए वीडियो बना सकते हैं.